एवरीवन, तो आज है मकर संक्रांति। हैप्पी मकर संक्रांति टू यू। जब तक व्लॉग जाएगा तब तक आपकी हो चुकी होगी। और हम लोग सुबह सुबह नहा लिए हैं। मम्मी सुबह सुबह नहा ली है, लेकिन दो इंसान नहीं नहाए हैं, जो दोनों उधर वाले हैं, बाप बेटा। वो क्यों नहीं नहाए हैं बता दो जरा। दोनों गधे बनेंगे। दोनों गधे बनेंगे। कहना आप गधे बनोगे, आप नहीं नहाए हो ना। अच्छा, अब मेरे पास ला कैमरा, मेरी बात सुनो। नहा लिया, अब तुम गधे नहीं बनोगे। नहीं, हम गधे नहीं बनेंगे। तो मेरा कितना फायदा है इसमें? तुम्हारा क्या फायदा है इससे? एक तो तेरे छुटकारा मिलेगी, हाय, तू इंसान बन जाएगी, मैं गधा हूँ। तो मैं तुम्हें पाल लूंगी ना। तो भगवान कहते हैं शास्त्रों में है ना मम्मी, गधे पाल सकते हैं ना। जैसे हमने जिंजर को रखा हुआ है, ऐसे हम रख लेंगे। मतलब शास्त्रों में लिखा है एक छोटा गधा, एक बड़ा गधा, हम पाल लेंगे दोनों को। एक मिनट को चाय रखी है मेरी। बस मुझे ऊपर। अब बताओ कैसे पाओगे छुटकारा? ये बताओ तो अगले जन्म में तुमने सोच रखा है तुम्हें ईंट ढोनी या मिट्टी ढोनी का देते हैं ना। हाँ, हम वही अगले काम जन्म करोगे। में ईंट ढो लेंगे हम, पर हम तुम्हें छुटकारा नहीं देंगे। हाँ, तो इतना तो मुझे आराम है ना, मुझे काम करने वाले मिलेगा। मिर्च लाओ, टमाटर लाओ, काम करने मिलेगा। मतलब ईंट ढोने वाला कहाँ हम मिर्च ला टमाटर ला से। बताओ भाई, मिर्च ला टमाटर ला वाला काम आसान है। और हो सकता है मेरी वजह से तेरा गद्दा बनना पड़े, तेरा तो नाना बेकार गया। क्यों? क्योंकि शास्त्र में लिखा है शादी 7 जन्म तक चलती है। क्या अगर हमारे साथ न हुए तो अगली बार मिलने के लिए तुझे भी गधा बनना पड़ेगा। देख ला, खाना नहीं खा रहा। काना खाना खाओ। बताओ। हाँ, तो अगले जन्म में गधी बनने के लिए तैयार रहो। तुम्हारा नाना तो गया बेकार। अब तुम दोनों ही, मम्मी और तू एक साथ, और मम्मी तेरे बिना नहीं रह सकती, तो मम्मी भी गधी बनेगी। तुम दोनों का नाना गया बेकार, फिर भी गधा ही बनना है तुम्हें। तो बनना पड़ेगा, मजबूरी है खाने के लिए। सुनो, ये सिर्फ इंसानों के लिए एप्लीकेबल है, जानवरों के लिए भी है। अगर ऐसे होने लगा ना, जिंजर भी गधा बनेगा। ऐसा मतलब है इंडिया में ना 90% लोग गधे बनेंगे अगले जन्म में, देखना। जिंजर, आप तो गधे बनोगे, गधे बनोगे, गधे। इसको। और उसके बाद हम अपने खाली प्लॉट में हाथ सेकने के लिए चले गए, जहाँ पर हमने लकड़े इकट्ठी करी, आग जलाई और खूब सारी मस्ती करी। दिखाना कैसे का, दिखाओ कहाँ बनाइए का। मम्मी पापा और काना लकड़ी इकट्ठी कर रहे थे और काना को बहुत मज़े आ रहे थे। सर्दियों में इस तरह से आग जलाकर हाथ सेकने का मज़ा कुछ और ही होता है, और हमने इस मोमेंट के पूरे लुत्फ़ उठाए। और इस प्लॉट में हमने बहुत सारे मेडिसिनल प्लांट भी लगा रखे हैं। जैसे एक ये प्लांट है जो डायबिटिक पेशेंट के लिए यूज़ होता है, इसका नाम मुझे नहीं पता, अगर आपको पता है तो ज़रूर बताइए। और साथ ही में है सहजन यानी कि मोरिंगा का प्लांट, जो भी डायबिटिक पेशेंट के लिए यूज़ होता है। और है काला बांसा, जिसको कफ सिरप में भी यूज़ किया जाता है, और उसको हम यूज़ कर सकते हैं, जिसके पत्तों को हम खांसी के लिए। तो मैं कुछ पत्ते तोड़ कर ले जा रही हूँ जिससे मैं खांसी की दवाई बनाऊँगी। ये कोई जंगली प्लांट है। ये टमाटर नहीं है। तो क्या है ये? क्या है ये? नहीं पता। ये छोटे टमाटर। नहीं, छोटे टमाटर को तो बिल्लू खाती है। कौन खाता है इसको? गिल्लू खाती है। हाँ। गिल्लू खाती है छोटे टमाटो। देख बोल पीछे। और जब सबसे पहले पापा जी लोगों ने, मम्मी लोगों ने यहाँ पे रहना शुरू किया था, तो ये घर होता था, और ये कितना अब नीचे चला गया है। तो यहीं पे नया कंस्ट्रक्ट कर सकते थे, दूसरा क्यों खरीदा फिर? हैं? रहते रहते खरीद लिया था तो। अच्छा, तो इसलिए फिर नए में कंस्ट्रक्शन कर लिया और इसको छोड़ दिया बंजर। ओके, अब तो कितना नीचे चला गया, अब सड़क से, अब तो ये छत जो है वो लेवल पे आ गई है सड़क के। अंदर तो कूड़ा कबाड़ा भरा पड़ा है इसके अंदर। ये किचन हुआ करती थी इधर। 2 किचन 2 रूम, 2 किचन 3 रूम। और अभी हम लकड़ियाँ लेकर ऊपर जा रहे हैं। कल हम सोच रहे हैं छत के ऊपर चूल्हा बनाए और वहाँ पे कुछ कुक करें।
कहा ना पहले पापा अम्मा का और बाबा जी का ये घर होता था। हैं? यहाँ पे रहते थे पहले अम्मा और बाबा जी और पापा और ताऊ जी। हाँ, यहाँ पे रहते थे, यहाँ पे। अच्छा लग रहा है ये आपको? फिर से यहीं पे बेड डाल ले अपना। नहीं नहीं, क्यों? नहीं अच्छा, नहीं, बस हाथ डालनी है, हाथ। खाट डालनी है। खाट तो डाली हुई है, बाबा जी खाट पे बैठते हैं यहाँ पे जब बाबा जी को आग जलानी होती है ना? उतार दिया। ग्लव्स उतार दिए, कोई बात नहीं। और ये है अजवाइन कहते हैं इसको। ये हम चाय में डालकर भी यूज़ कर सकते हैं। इससे हम ड्राई करके ओरिगेनो मिक्स भी बना सकते हैं। और ये है गिलोय की बेल। गिलोय का जूस आपकी इम्यूनिटी बढ़ाने में आपकी हेल्प करता है। तो आपने देखा मैं नीचे से लेकर आई थी ये कालाबासा के पत्ते। कालाबासा इज वन ऑफ द फर्स्ट प्लांट जो मेडिसिनल यूज, वन ऑफ द फर्स्ट मेडिसिनल प्लांट जो कमर्शियल यूज जिसका होना शुरू हुआ था। इसको कफ सिरप बनाने में यूज करते हैं। तो मैं आपको बताती हूँ इसको नेचुरल तरीके से हम खांसी के इलाज के लिए कैसे यूज कर सकते हैं। सबसे पहले तो मैं जो ये पत्ते लेकर आई थी मैंने इसको धोकर सुखा लिया है। इसके लिए हम पहले अपने तवे को पूरा गर्म करेंगे और उसके बाद इन पत्तों को इस तवे पर रखकर सेकेंगे, मतलब ड्राई रोस्ट करेंगे। तो जब ये अच्छे से सिक जाएंगे उसके बाद हम इसको पाउडर बना लेंगे। तो पहले हम इनको अच्छे से इस गरम तवे पर रोस्ट करते हैं। तो यार बहुत सारे ऐसे मेडिसिनल प्लांट्स होते हैं जैसे कि तुलसी है जो बहुत बहुत ज़्यादा कॉमन है। तो हमें उन सब चीज़ों का यूज़ करना चाहिए और जितना ज़्यादा हो सके हमें वो चीज़ें प्लांट करनी चाहिए क्योंकि उससे हमें बहुत सारी चीज़ों में हम नेचुरल रेमेडी उनसे तैयार कर सकते हैं। जैसे तुलसी एटलीस्ट हमारे पास होनी चाहिए सो दैट हम लोग नॉर्मल सर्दी खांसी में तुलसी को चाय में डालकर यूज़ कर सकते हैं। मैं साथ साथ अपना ये कालाबासा के पत्तों को भी रोस्ट कर रही हूँ। और जैसे कालाबासा है ये खांसी में फ़ायदेमंद है, ये हमको रखना चाहिए। अभी नीचे मैंने आपको एक प्लांट दिखाया था जो शुगर के पेशेंट के लिए फ़ायदेमंद होता है। वो हमने, अगर हमारे पास पॉसिबल है, अगर हमारे पास जगह है तो हम लोगों को ये मेडिसिनल प्लांट भी ज़रूर अपने आसपास जो है वो उगाने चाहिए। अब आप देखेंगे ये जो पत्ते हैं धीरे धीरे रोस्ट होने शुरू हो गए हैं। इसको हमें अच्छे से पूरी तरीके से रोस्ट कर लेना है ताकि हम इसका पाउडर बना सकें। ध्यान रखें अपना हाथ ना जलवाए क्योंकि अभी ठंडी है, मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है इसके ऊपर हाथ सेकने में, तो मैं हाथ से ही कर रही हूँ। बट आप प्लीज़ चिमटे का यूज़ करें। ये इस तरीके से भुनने शुरू हो गए हैं। अब हाथ जल रहा है तवे तो अब चिमटे से ही कर लेना चाहिए। अब मैं गैस बंद कर देती हूँ क्योंकि तवा काफ़ी गर्म है। जितना बचा हुआ है ये सारे पत्ते गैस बंद करने के बाद भी अच्छे से रोस्ट हो जाएंगे। इस तरीके से पाउडर हो गया है। अब इनका पाउडर हो रहा है, मतलब मैं धीरे धीरे इसको कर रही हूँ। तवा हमने बंद कर दिया था लेकिन मैंने गर्म तवे पे रखा हुआ है ताकि ये अच्छे से पूरा भुन जाए। अब मैं इसको मैंने प्लेट में निकाल दिया। अब इसको बारीक पाउडर कर लेंगे। आपने देखा मैंने अराउंड 20 तो एटलीस्ट पत्ते लिए ही थे जिसमें से ये थोड़ा सा पाउडर बना है। तो आप अपने हिसाब से अगर आप ताज़ा ताज़ा बनाना चाहते हैं आप उस तरीके से ले सकते हैं, पत्ते तोड़ के तभी बना कर ले सकते हैं, या फिर इस पाउडर को आप बना के भी रख सकते हैं। मुझे अभी पता नहीं है इस बारे में कि इस पाउडर को हम कितने दिन तक बना के रख सकते हैं, तो वो मैं गूगल पे सर्च करके आपको डाल दूंगी। बट आई नो कि हमें जब भी ज़रूरत होती है तो हम इस तरीके से पत्ते तोड़कर लाते हैं और उसको रोस्ट करके पाउडर बना के हनी के साथ ले लेते हैं। अगर क्वांटिटी की बात करें कि हमें कितनी लेनी है तो हमें 1 चुटकी लेना है। हमें 1 चुटकी लेना है ये काले बासे का पाउडर और ½ टीस्पून लेना है हमें शहद इसके साथ, और इसको अच्छे से मिलाकर हमें चाट कर खा लेना है। तो ये हमारी खांसी में आराम कर।
आपको पता ही है, आप काला बासा आयुर्वेद की दवाइयों में, खांसी की जो भी दवाई होती है उसमें यूज़ होता है, तो आप इसको नेचुरली ऐसे भी ले सकते हैं, ये आपको उतना ही फ़ायदा करेगा। तो अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी हो, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ हिट द लाइक बटन, प्लीज़ शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, सी यू सून।